एक पुरानी किताबों की दुकान में आरव को एक धूल भरी टाइपराइटर मिली। उसकी चाबियां जंग खाई थीं, लेकिन अजीब बात यह थी कि वह अपने आप टकटकाने लगती थी। पहले दिन टाइपराइटर ने लिखा, आज रात दरवाजा बंद रखना। आरव ने मुस्कुराकर इसे अनदेखा कर दिया, परंतु रात को तेज हवा के झोंकों ने खिड़की का शीशा तोड़ दिया और अंधेरे में अजीब आवाजें गूंजने लगीं। अगले दिन उसने फिर लिखा, अजनबी से बात मत करना। आरव ने ध्यान नहीं दिया और उसी शाम एक अजनबी ने दुकान में आकर कुछ चुराने की कोशिश की। अब आरव चौकन्ना हो गया। हर दिन टाइपराइटर नई चेतावनी देती और हर चेतावनी सच साबित होती। एक दिन उसने लिखा, सावधान, कोई तुम्हें देख रहा है। आरव ने चारों ओर देखा, लेकिन कोई नहीं था। डर के मारे उसने टाइपराइटर को वापस दुकान की सबसे ऊंची शेल्फ पर रख दिया, लेकिन उसकी चाबी अब भी खुद ब खुद चलती रहती। आखिरी बार उसने लिखा, कभी मुझे छोड़ना मत। आरव ने घबराकर दुकान छोड़ दी, पर जाते जाते उसने सुना टाइपराइटर की धीमी फुसफुसाहट, जैसे कोई अनदेखी शक्ति उससे कुछ कहना चाहती हो। उस दिन से आरव की जिंदगी कभी पहले जैसी नहीं रही।